आखिर ये चिड़िया मगरमच्छ के मुंह में क्या कर रही है, लेकिन मगरमच्छ इसे खा क्यों नहीं रहा है? आप भी ये जानकर दंग रह जाओगे। दरअसल इस चिड़िया का नाम इजिप्शियन प्लावर है। मगरमच्छ जब भी कभी अपना मुंह खोल के बैठता है तो ये चिड़िया आकर उसके मुंह के दांतों को साफ करने लगती है। लेकिन इससे मगरमच्छ को क्या फायदा है, चलिए मैं बताता हूँ। जब भी कभी मगरमच्छ शिकार करता है तो उस जानवर का गोश्त उसके दांतों में ही फंसा रह जाता है। ये चिड़िया उस फंसे हुए मांस और कीड़ों को खाकर मगरमच्छ के मुंह में होने वाले इन्फेक्शन को रोक लेती है। इसलिए मगरमच्छ इस चिड़िया को कभी नहीं खाता है।